फ्रिज में ये एक चीज रख रहे हो तो आज ही बंद करो, वरना नुकसान हो सकता है। कट फ्रूट्स को बिना कवर किए फ्रिज में रख देते हो, ये सबसे बड़ी गलती है। इससे बैक्टीरिया ग्रो होते हैं और फूड्स जल्दी खराब हो जाते हैं, और ये आपकी हेल्थ के लिए रिस्की हो सकता है। सही तरीका, हमेशा कट फ्रूट्स को एयर टाइट कंटेनर में रखो। ऐसी और स्मार्ट किचन टिप्स के लिए विजुअल हेल्थ को सब्सक्राइब करो।